These Bhakt poets are unique in the sense that they are not merely an extension of the old early period, ancient or early medieval period, or Sanskrit expressions. They are not merely an extension of that. Okay. They have something unique. They are putting something very new on the table. One thing which they are putting on the table is rejection, if not rejection, then interrogation. If not even interrogation, then a kind of reinterpretation of the Varnashram idea. Gee. Mind my words. Rejection, if not rejection, some kind of interrogation. If not interrogation, then some kind of reinterpretation, which is not exactly in accordance with the traditional old Varnashram ideas. Aap, abhi hum log baat kar rahe the. This is from Namdev. Ji. And which comes literally to Kabir. Hum kat lohu, tum kat dood. Tum kat bahaman, hum kat sood. You consider yourself Brahmin and we are Sudras and hence lower or even untouchable. Is it because of the fact that you have milk in your veins and we have blood in our veins? Is it because of that? So if you have blood and we have blood and we belong to the same species, that is human, neither of us is a cat or dog, then how does it make a difference that I was born a CP or you were born a Brahmin? Chitpavan or Desastra, whatever. This comes literally verbatim to Kabir. Okay? Now this Namdev, according to Anant Das, Anant Das makes a very significant statement, which, I must say, no Bhakti scholar before me has appreciated its true historical significance. Anant Das makes the statement about Namdev, Kalyug pratham Namdev bhaiya, kesav apne kar kar leya. The first Bhakt in Kaliyuga was Namdev, who had Kesav in his hand, who controlled Kesav. Remember Kabir? Piche laga hari phire kahet Kabir Kabir. So Namdev jo hai Bhagwan ke bas mein nahi the. Bhagwan Namdev ke bas mein the. Kesav mane Krishna. Namdev ke haath mein the. Kesav mane Krishna. Kesav apne unke kabje mein the. यानी जो चाहते थे केशव को करना पड़ता था. I mean, it's obviously a poetic hyperbole, but the kind of intensity, कलयुग प्रथम नाम दे भैया केशव अपने कर कर लिया. Now मुद्रा, अनंत दास वाज अ हिंदू, ही वाज अ वैष्णव, एंड ही न्यू दैट कलयुग स्टार्ट्स द मोमेंट कृष्ण जी डिपार्ट्स फ्रॉम दिस अर्थ. जी. दैट इज सम इयर्स आफ्टर द वॉर ऑफ महाभारत. जी. That is according to Hindu calculation and that kind of calendar, Kaliyuga calendar. Ji. 5,000, almost 5,000 years from now, and let us say almost 4,500 years from the time of Anant Das. Right? Ji. Namdev was active just 200 years before Anant Das. Mm-hmm. And Anant Das is saying that the first Bhakt in Kaliyuga is Namdev. What does that mean? Anant Das knew that Krishna ji ko gaye hue to 4,500 saal ho gaye. Ji. 4,500 saal mein na jaane kitne bhakt hue honge, kya kya hua hoga. Bhagwat likhi gayi, Bhagwat bhakti ka granth hai. Aur cheeze likhi gayi, Puran likhe gaye. Lekin kya cheez hai jiske karan Namdev Kaliyuga ke pehle bhakt? Ji. जी, जी. इस पर सोचना चाहिए. जी. वो भक्ति का कौन सा फीचर है जो नामदेव के पहले नहीं था? वो दो फीचर है. एक तो ये कि नामदेव वर्नाकुलर में रच रहे हैं और नामदेव अपेरेंटली संस्कृत नहीं जानते. जी. बट ही डज नॉट सफर फ्रॉम एनी इंफीरियरिटी कॉम्प्लेक्स फॉर दैट.
यानी अगर आज आप अंग्रेजी नहीं जानते या मेरी तरह खराब अंग्रेजी बोलते हैं, बढ़िया एक्सेंट में नहीं बोलते, और फिर भी आपको इसकी कोई परवाह नहीं है क्योंकि आपको यकीन है कि जैसा सुनना है वो सुन लेगा, नहीं सुनना है तो ना सुन। जी मुझे कोई शौक नहीं है कि मेरे मुंह से निकलने वाली अंग्रेजी में आर अमरीकियों की तरह बोला जाए और टी एच अंग्रेजों की तरह बोला जाए। आई एम लिस्ट बोलर, मैं जैसी बोलता हूं बोलता हूं। नामदेव को कोई परवाह नहीं है कि उन्हें संस्कृत आती है, कबीर को कोई परवाह नहीं है कि उन्हें संस्कृत आती है। दिस सेल्फ कॉन्फिडेंस, दिस क्रिएटिव एम्प्लॉयमेंट ऑफ वर्नाक्यूलर, ये नामदेव को पहला बनाता है। कलयुग नामदेव, कलयुग प्रथम नामदेव भैया, एंड द रिजेक्शन ऑफ वर्णाश्रम आइडिया। इन सिंपल वर्ड्स, द रिजेक्शन ऑफ सुपीरियरिटी और इन्फीरियरिटी सिंस बर्थ। वर्णाश्रम सिस्टम कास्ट सिस्टम कहेंगे। हाँ, कास्ट सिस्टम, कास्ट एक्चुअली, नाउ दिस इज समथिंग आई यूज वर्ड्स वेरी केयरफुली, आई यूज टर्म्स वेरी केयरफुली। कास्ट इज रिलेटेड विद वर्ण बट इट्स स्लाइटली डिफरेंट फिनोमिनन, सो देयरफॉर एनीवे लेट मी पुट इट दिस वे, वर्णाश्रम भी मत कहिए, कास्ट भी मत कहिए। The idea of high and low related to birth. That's it. अब जैसे कबीर की पंक्ति है, जन्म ना कोई मध्यम हुई, मध्यम सो राम नाम ना जाके मुख राम ना हुई। जन्म से कोई निम्न नहीं होता जी। जन्म से कोई नीच नहीं होता, नीच वो होता है जो राम का नाम नहीं ले। तो बेसिकली वर्नाक्युलर में ये सेंसिटिविटी सबसे पहले और सबसे फोर्सफुली नामदेव के यहाँ आर्टिकुलेट होती जी। हिस्टोरिकली नामदेव का समय 13th सेंचुरी का माना जाता है, सो इन दैट सेंस ही इज द फर्स्ट इन कली। तो एक बात तो हुई वर्नाक्युलर, दूसरा दिस रिजेक्शन ऑफ कास्ट बेस्ड और बर्थ बेस्ड हायरार्की जी, और तीसरा एज आई टोल्ड यू इन वन ऑफ द पॉडकास्ट, तीसरा द रिजेक्शन ऑफ स्क्रिप्चरल अथॉरिटी एज द फाइनल प्रूफ जी। हम फिलोसफिकली बात करें, मैंने आपसे कहा भी था पिछली बार कि जैसे अगर मान लीजिए कि हम लोग अभी बात कर रहे हैं और कोई बड़ी एपरेंटली इलॉजिकल बात हो और इकोनॉमिक्स से जुड़ी हो, और मैं आपसे कह दूं कि अरे आप क्या बात कर रहे हैं, प्रोफेसर कीन्स ने ऐसा कहा है जी, या प्रोफेसर अमर्त्य सेन ने ऐसा कहा है, तो आप एकदम थोड़े हड़बड़ा जाएंगे, है ना। तो उस जमाने में तो और भी अलग बात थी, उस जमाने में, आज हम प्रोफेसर कीन्स या प्रोफेसर अमर्त्य सेन को भगवान नहीं मानते, नहीं हड़बड़ा भले ही जाए फिर भी हम उनसे आर्ग्यू कर सकते हैं जी। लेकिन जिनको आप होली बुक्स कहते हैं जी, स्क्रिप्चर्स कहते हैं, उनसे तो आर्ग्यू नहीं कर सकते, उनके आप इंटरप्रिटेशन कर सकते हैं, आर्ग्यू नहीं कर सकते जी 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 जी। आप कुरान का अलग ढंग से इंटरप्रिटेशन कर लीजिए, कुरान का एक इंटरप्रिटेशन ओसामा बिन लादेन करते हैं, कुरान का एक इंटरप्रिटेशन मौलाना आजाद करते हैं जी, गीता का एक इंटरप्रिटेशन गोडसे करते हैं, गीता का एक इंटरप्रिटेशन गांधी जी और विनोबा भावे करते हैं जी। लेकिन आप बहस नहीं कर सकते उनसे, आप उन्हें रिजेक्ट नहीं कर सकते। निर्गुण भक्तों की खूबी यह है, इंटरप्रिटेशन के चक्कर में नहीं पड़ते, नहीं, दे ऑल टूगेदर रिफ्यूज टू गो टू दोज होली बुक्स एज अ सोर्स ऑफ ऑथराइजेशन फॉर देयर स्टेटमेंट्स। दिस इज वेरी सिग्निफिकेंट। एम आई क्लियर? यस सर। यानी अगर जैसे तुलसीदास कहते हैं भक्ति वेद प्रकाश, एंड आई एम टॉकिंग ऑफ भक्ति विच इज वैलिड इन द लाइट ऑफ वैदिक विजडम, सो माय भक्ति इज इन कंटिन्यूएशन और इन कॉन्सोनेंस विद द वैदिक विजडम जी। दिस इज तुलसीदास जी। कबीर हो या तुकाराम हो या दूसरे लोग हो, उनके लिए ऐसा नहीं। भक्ति जो है वो वेद प्रकाशा हो ये जरूरी नहीं। You get my point? जी जी जी। यानी
भक्ति को हम गलत मान लेंगे अगर वो वेद से सिद्ध ना होती हो जी या कुरान से सिद्ध ना होती हो, ये नहीं है। हम अपने एवरीडे एक्सपीरियंस पे डिपेंड करेंगे जी, और हम कुछ यूनिवर्सल ह्यूमन कंसर्न्स पर डिपेंड करेंगे। हमारा एवरीडे एक्सपीरियंस ये है कि आप कहते हैं कि परम अल्लाह जो है बड़ा रहीम है, बड़ा रहमान है, कबीर की पंक्तियां हैं इस तरह की, लेकिन आपका व्यवहार तो वैसा नहीं है। आप तो बहुत वायलेंट बिहेवियर करते हैं, तो फिर क्या फायदा? इसलिए वो जो मैंने बताया भी होगा तुम्हें, जो तू तुरक तुरक नहीं जाया, आन बाट खतना काहे ना कराया, है ना? सर तो मतलब स्क्रिप्चरल विजडम हमारे ऑडियंस के लिए, वो कबीर की बहुत मशहूर पद है कबीर का, और वो ये है, मैं पढ़ ही देता हूँ, वो बहुत इंटरेस्टिंग है। वो आजकल के हिसाब से तो कबीर को जेल भेजने के लिए काफी होता, जो तू भामन भामनी जाया आन बाट काहे नहीं आया, जो तू तुरक तुरक नहीं जाया भीतर खतना काहे ना कराया। अगर आप ब्राह्मण हैं और पवित्र हैं तो आपने जन्म लेने के लिए कोई पवित्र तरीका क्यों नहीं चुना? जन्म तो आपका भी वैसे ही हुआ है जैसे सबका होता है, एंड चाइल्ड बर्थ इज नॉट अ वेरी प्लेजेंट और प्योर साइट, इट्स क्वाइट अ मेसी अफेयर। इसी तरह अगर आप मुसलमान हैं और खतना आप करा के मुसलमान बने हैं, तो अगर खतना इतना जरूरी है तो वो भीतर ही हो जाता। वाह, ऐसा क्यों है कि आपको खतना बाहर आके कराना पड़ रहा है? नाउ इफ यू लुक एट इट केयरफुली, कबीर इज मेकिंग अ वेरी फंडामेंटल पॉइंट हियर, विच इज वेरी डिस्टर्बिंग और वेरी डिस्ट्रक्टिव फॉर दी प्रोपोनेंट्स ऑफ ऑर्गेनाइज्ड रिलीजियोसिटी। कबीर इज अंडरलाइनिंग द पॉइंट दैट नो रिलीजियस आइडेंटिटी इज एक्चुअली बर्थ गिवन, नो रिलीजियस आइडेंटिटी इज इनहेरेंट, नो रिलीजियस आइडेंटिटी इज डिवाइनली ऑर्डर्ड। यानी आप हिंदू इसलिए नहीं है कि आपने हिंदू होना चुना है, आप हिंदू घर में पैदा हुए हैं तो आप हिंदू हैं, मुस्लिम घर में पैदा होंगे तो आप मुस्लिम होंगे। आपका चुनाव तो तब है जब आप मुसलमान घर में पैदा हो और फिर तय करें कि मुझे हिंदू बनना, या आप ईसाई घर में पैदा हो और तय करें कि मुझे हिंदू बनना, एंड वाइस वर्सा, जो भी है। जनरली द चॉइस इज नॉट विद यू, यू आर बॉर्न विद अ प्री डिटरमाइंड रिलीजियस आइडेंटिटी, प्री डिटरमाइंड कास्ट आइडेंटिटी, प्री डिटरमाइंड रेस आइडेंटिटी। So none of these identities is your choice. Yes. और इसलिए जब आप विवेक की बात करते हैं, हम लोग प्रेम और विवेक पर आगे बात करेंगे, जब आप विवेक की बात करते हैं तो पहली चीज यह है कि आपकी अपनी मॉरल चॉइस क्या है। किसी चीज के प्रति आपका इंस्टेंटेंट रिएक्शन ये हो कि चूंकि मैं हिंदू हूं ऐसे रिएक्ट करना चाहिए, सो देन यू आर नॉट मेकिंग अ मॉरल और इंटेलेक्चुअल चॉइस। मैं मुसलमान हूं इसलिए ऐसे रिएक्ट करना चाहिए, देन यू आर एक्चुअली अनोइंगली एक्टिंग लाइक अ प्री प्रोग्राम्ड रोबोट, यू आर नॉट मेकिंग योर ओन चॉइस, यू आर नॉट टेकिंग अ पोजीशन ऑन द मेरिट ऑफ द इश्यू, यू आर टेकिंग पोजीशन ऑन द बेसिस ऑफ योर आइडेंटिटी। इन चीजों को ध्यान में रखें तो जो आपके सवाल का दूसरा हिस्सा था कि वाई दी भक्ति पोएट्स आर इम्पोर्टेंट फॉर अस टुडे, इफ यू रीड भक्ति पोएट्स द वे दे हैव बीन रेड और दे हैव बीन टॉट, देन देयर इज नो दे हैव नो इम्पोर्टेंस व्हाट्सएवर, ओके, एक्सेप्ट मे बी दैट यू वुड कम टू नो कि आज से 600 साल पहले मराठी ऐसे बोली जाती थी, ऐसे लिखी जाती थी, यही हुआ सर, इसके अलावा कोई उपयोग एजुकेशन में तो यही हुआ हमारे साथ। एग्जैक्टली exactly. लेकिन अगर आप उनको वैसे पढ़े जैसे मैं रिकमेंड कर रहा हूं इस समय जी, तो यू लर्न अ लॉट फ्रॉम जी, एंड यू लर्न, देखो एक बात मैं तुम्हें बताऊं, एक बहुत मजेदार बात है। दिस इज नाउ 2 years आई वॉज इन US एंड आई हैड द अपॉर्चुनिटी ऑफ लिसनिंग टू वन ऑफ चॉम्स्की लेक्चर्स, प्रोफेसर नोम चॉम्स्की जी,
उन्होंने वो लेक्चर, ही वाज टॉकिंग अबाउट अमेरिकन फॉरेन पॉलिसी एंड ऑल दैट, उन्होंने शुरू किया वो जुमला में जिंदगी भर नहीं भूल सकता, दैट सेंटेंस इज गोइंग टू स्टे विद मी. ही स्टार्टेड हिज टॉक विद सम क्वेश्चंस आर सो इंटरेस्टिंग दैट दे आर नेवर आस्क्ड. वाओ, सम क्वेश्चंस आर सो इंटरेस्टिंग दैट दे नेवर आस्क्ड. वाओ, दे आर नेवर आस्क्ड. सो सम थिंग्स आर सो कॉमन सेंसिकल, सो कोट अनकोट नॉर्मल एंड नेचुरल दैट यू सिंपली टेंड टू फॉरगेट देम और टू टेक देम फॉर ग्रांटेड. मैं, as you know, I have been an activist also, and even today I reflect on things and I react on things. जब भी कभी कोई communal violence होती है, तो एक जो typical explanation होता है कि लोग भड़का देते हैं. I feel very irritated with this explanation. जी. मैं आपसे कुछ कहूँ और आप मेरी बात मान लेंगे क्या अंधों की तरह? मैं आपसे कहूँ कि आप फलाने को पकड़ के पीट दीजिए, आप पीट देंगे? मैं आपको भड़का रहा हूं, फेयर एनफ, आप क्यों भड़क रहे हैं? आपकी अक्ल क्या कर रही है? द मोमेंट यू आस्क द क्वेश्चन टू योर सेल्फ, यू रिजेक्ट अ सर्टन काइंड ऑफ पॉलिटिकल परसुएशन. गेट माय पॉइंट? यस सर. तो भक्त पोएट्स जो हैं, एंड इट इज नॉट एज इफ दे डू नॉट हैव प्रॉब्लम्स, दे हैव लॉट ऑफ प्रॉब्लम्स. जी. आई एम नॉट सेइंग दैट यू फॉलो देम ब्लाइंडली. Nobody should be followed blindly, not even God. There you can recall your Richard Dawkins. No need to follow anything blindly, just because of faith and belief and all that. But आप उनसे ये सीख सकते हैं कि जिन सवालों को आपने इतना normal और natural मान लिया है कि आपने उन्हें पूछना छोड़ दिया है, जी, उन सवालों को पूछिए और उन सवालों को रिपीट मत कीजिए रॉट की तरह. उनसे सीखिए कि और क्या सवाल पूछे जा सकते हैं. नामदेव ने जब ये पूछा कि भाई साहब, आपकी रगों में दूध है, मेरी रगों में खून है, आप निकालिए कि इस सवाल से और क्या चीजें निकलती. फॉर एग्जाम्पल, लेट मी टेक अ डिफरेंट दिस थिंग. द गर्ल्स should be taught to be careful, to be watchful, the art of self-defense. They should not be encouraged or even allowed to venture out of their homes after a certain point of time. Okay. ladkon ko kuch sikhane ki zarurat hai ya nahi? Boys should be taught to be respectful of women or not. Boys should be taught to respect her personality and individuality or not. आप अपनी बेटी को बहुत वो करते हैं, डिसिप्लिन कर कीजिए, ठीक है. लड़के को डिसिप्लिन कभी करने की कोशिश करते हैं? या बॉयज विल बी बॉयज, मर्दानगी, वायलेंस इज मर्दानगी, एग्रेशन इज मर्दानगी. ये चीजें आप पूछिए और सोचिए, जो बड़ी कॉमन लगने लगती है. अपने नेताओं को क्वेश्चन कीजिए, और नेता का मतलब केवल पॉलिटिकल नेता नहीं है, वो रिलीजियस नेता हो सकता है, वो मैनेजरियल नेता हो सकता है. करेक्ट. सो दिस इज व्हाट यू शुड लर्न, एंड यू कैन लर्न फ्रॉम दीज. Thirdly, these bhakt poets, and this is about lot of misconceptions about early modern India, these bhakt poets were very influential in their times. Ji. Right. And if you properly study history, not as history of kings and emperors and wars and conflicts only, but if you read the history of ideas, or you trace the history of ideas, if you trace the history of mentalities and social attitudes, and this can be best done by literature, through yeah. literature, then you will find that what immense contribution these bhakt poets made to the dynamism of Indian society. Right.
they gave a kind of new life, and therefore I refuse to call this period medieval period. जी Because medieval has a connotation of stagnation. हम्म After medieval you have renaissance, punarjagran. So to my mind the period of stagnation culturally speaking in this country was the colonial period. Right. The period of bhakti was not the period of stagnation. It was the period of real renaissance, real rediscovery. So these things, bhakti poets on one hand, to repeat what I said in the last podcast, they give you a clue. Mind you, not the answers. It's not that physics made easy or chemistry made easy type of situation. अब तुम्हारे यहाँ पता नहीं क्या कहते हैं, हमारे यहाँ तो बचपन में कुंजी कहते थे ऐसी किताबों को. इंसान के चार दिन पहले जाके कुंजी खरीद लाए, डायमंड की कुंजी बड़ी पॉपुलर होती थी, डायमंड कुंजी. तो हिस्ट्री की, हिंदी की, म्यूजिक्स की, सबकी कुंजी मिलती थी, लाए, रख लिया और लिख दिया. मतलब आपके हमारे में इतना फर्क नहीं हुआ सर, इतने साल में उस चीज में डेवलपमेंट हुआ नहीं है, हम भी ऐसे ही कुछ करते हैं. नॉट दैट. सो दीज पोएट्स आर नॉट दैट काइंड ऑफ सॉल्व नोट्स. डोंट गो फॉर दैट, फॉर क्लू, मेथड. मुद्रा असली चीज होती है मेथड. जी सर. आपका कंक्लूजन गलत हो, आई डोंट माइंड. जी, मेथड महत्वपूर्ण. जी. एंड सिंस आई एम अ प्रोफेसर एंड स्टूडेंट ऑफ लिटरेचर एंड हिस्ट्री, तो मैं ये जानता हूं कि हिस्ट्री और लिटरेचर में तो किसी एक सवाल का एक सही जवाब होता ही नहीं, कई जवाब हो सकते. आई मीन अकॉर्डिंग टू मी, जवाहरलाल नेहरू कुड बी अ ग्रेट प्राइम मिनिस्टर. अकॉर्डिंग टू यू, ही कुड बी अ डिजास्टर. जी. बोथ कुड बी राइट एंड रॉन्ग, बोथ कुड बी पार्टली राइट पार्टली रॉन्ग. मैं अगर एक प्रोफेसर के तौर पे इस तरह के किसी सवाल का जवाब जांचूंगा, जी, तो वो जांचूंगा मेथड पर और फैक्ट्स पर. जी. इवन इफ द कंक्लूजन ड्रॉन बाय द स्टूडेंट इज क्वाइट कॉन्ट्रेरी टू व्हाट आई, एंड आई टेक प्राइड इन द फैक्ट दैट आई हैव बीन अ टीचर ऑफ दैट काइंड. You write a term paper for me and you can argue quite contrary to my position. But it has to be in a method with facts, arguments and proper method. जी जी जी. हवाबाजी नहीं चलेगी. I refuse to believe that experience matters, evidence does not. For me, evidence matters. Experience of course matters, but evidence matters. Because as I told you, experience तो मेरा ये है कि मेरे जैसा प्रेम किसी ने नहीं किया. लेकिन ये सच नहीं है, मेरे जैसा प्रेम है इस वक्त 10 करोड़ लोग कर रहे हैं. There is nothing unique about it. जी. That uniqueness is purely a subjective experience. जी. If I want to argue that my subjective experience is actually the objective truth, I must produce evidence. And I must argue my case in a proper method. Yes, sir. इसलिए भक्त कवियों तक आप भक्तों की तरह अप्रोच मत कीजिए. भक्त कवियों के भक्त बनने की जरूरत नहीं है. आजकल तभी मेरे दिमाग में आया था कवियों तक आप विवेक. जी जी. हाँ. नहीं, मेरे दिमाग में जब आया था कि आपने जब भक्त बोला तो पर हम बहुत सीरियस बात करते हैं, आपने खुद ही ने जोक क्रैक कर दिया, तो आई लेट यू गो विद इट. भक्त कवियों तक भक्त बन के जाने की जरूरत नहीं है, विवेक के साथ जाए. एंड आई थिंक द भक्त कवि वांट दैट, वो चाहते हैं कि आप भक्त ना बने. वैष्णो भया तो क्या भया, बूझा नहीं विवेक, छापा तिलक लगाए के दग दिया लोग अनेक. सो व्हाट इफ यू डिक्लेयर योरसेल्फ वैष्णो, इफ यू डू नॉट हैव एनी विवेक, जी, यू आर ओनली हुडविंकिंग पीपुल बाय योर छापा एंड तिलक. सो विवेक. वाह वाह वाह. तो भक्त कवियों तक विवेक के साथ जाइए, किसी के भी पास विवेक के साथ जाइए. मैं आपको एक अच्छा टीचर या प्रोफेसर क्यों लगूंगा, तभी लगूंगा जब आपको ये विश्वास हो कि अगर आप मेरे पास आकर कोई सवाल पूछेंगे
तो मैं आपसे ये नहीं कहने लगूंगा कि ये सवाल आपने पूछा है इसलिए अब आप नरक में जाएंगे, या मैं ये नहीं कहने लगूंगा कि आपने ये सवाल पूछा है इसका मतलब ये है कि आप मुझसे नफरत करते जी हैं, या आप एंटी अग्रवाल हैं, या एंटी हिंदू हैं, या एंटी नेशनल हैं, राइट? सो सवाल पूछिए, सही सवाल पूछिए, सही ढंग से पूछिए। भक्त कवियों का इंपॉर्टेंस आपकी लाइफ में ही है, दे गिव यू क्लू, मोर एट द सेम टाइम देयर एग्जिस्टेंस एंड देयर पॉपुलरिटी गिव्स अ क्ल्यू टू द डायनेमिज्म एंड वाइब्रेंसी ऑफ प्री ब्रिटिश इंडिया। तो भक्त कवियों का होना, सूफी कवियों का होना आपको यह भी याद दिलाता है कि अंग्रेजों के आने के पहले का हिंदुस्तान वॉज मोस्ट सर्टेनली नॉट एन एरिया ऑफ डार्कनेस, जी इट वॉज नॉट, हम आसानी से समझ इट वॉज अ लेते हैं। वाइब्रेंट प्लेस, इट वॉज अ डायनेमिक प्लेस, एंड ऑफकोर्स इट हैड प्रॉब्लम्स, विच सोसाइटी डज नॉट हैव प्रॉब्लम्स, विच ह्यूमन लाइफ डज नॉट हैव प्रॉब्लम्स, बट देन इट हैड रिजिस्टेंस टू इविल्स, इट हैड अटेम्प्ट टू सॉल्व द प्रॉब्लम्स, इन दैट सेंस इट वॉज अ डायनेमिक सोसाइटी। सो दिस इज इट, आई थिंक आज के लिए काफी है। जी सर, अगेन वाह, वी हैव सर्टनली आई थिंक क्रॉस्ड ट्वाइस अवर सेल्फ इम्पोज टाइम लिमिट, द मोर टाइम, सर्टनली वी हैव डन। बट सर वही जो डाइग्रेशंस है वो इतने खूबसूरत होते हैं कि आई नहीं, थिंक डायग्रेस तुम ये बार बार कहते हो, देखो मतलब डायग्रेशंस नहीं है, इस पर भी मैं एक बात कह दूंगा, अगेन मेथड, अगेन दिस इज मेथड। जी। हाउ कैन यू नो अ थिंग और सी अ थिंग इफ यू डोंट कनेक्ट विद अदर थिंग्स, जी दूसरी चीजों से जुड़े बिना आप किसी चीज को कैसे समझ सकते? अब जैसे अभी हम लोग, मान लीजिए अगले एपिसोड में या जब भी, या आज ही की बात करें, हमने विवेक की बात की, तुमने बार बार रीजन शब्द का प्रयोग किया, जी तो मैंने ये जरूरी समझा एक्सप्लेन करना कि रीजन का एक मतलब रोजमर्रा की बातचीत में एक तरह की कैलकुलेटिव उससे होता है, जी प्रैक्टिकल वन इज नॉट मीनिंग दैट। हाँ, प्रैग्मेटिक कैलकुलेशन की बात नहीं है, उस प्रैग्मेटिक कैलकुलेशन के हिसाब से अगर देखें मुद्रा, तो मैं और तुम ये क्यों कर रहे हैं, वाई आर वी वेस्टिंग अवर वैल्यूएबल टाइम, हम लोग, तुम इसकी तैयारी करते हो, मैं इसकी तैयारी करता हूं, फिर हम बात करते हैं, लेट अस से आज हमने इसमें 2-3 घंटे दिए कुल मिलाकर तैयारी और बातचीत में, काहे के लिए, कैलकुलेशन में क्या मिलने वाला है मुझे या तुम्हें? पैसा नहीं मिलने वाला, कोई स्टार्टअप नहीं मिलने वाली, 2-4 लोग तारीफ कर देंगे, किस्सा खत्म हुआ, रात के 12:30 बज रहे हैं, बजाय सोने के हम लोग की बातचीत कर रहे हैं, क्यों? कैलकुलेटिव रीजनिंग के हिसाब से वी आर बीइंग स्टूपिड, यस सर, सो वन इज नॉट टॉकिंग ऑफ कैलकुलेशन इन दैट सेंस, एवरी डिसीजन, एवरी एक्ट इज नॉट कैलकुलेटिव, इट ऑट नॉट टू बी कैलकुलेटिव, बट आई बिलीव एंड आई नो सो डू यू, वी आर डूइंग अ वाइज थिंग, हम एक नेक काम कर रहे हैं, विवेक का काम। इस बातचीत से मुझे खुद अपने कॉन्सेप्ट्स क्लियर करने में सहायता मिल रही है, तुम्हें कुछ चीजें सोचने का और जानने का एक चैलेंज मिल रहा है, हमारे जो भी दर्शक होंगे 20, 25, 50, उनको भी कुछ मिलेगा, सो वी आर डूइंग अ वर्क ऑफ विवेक, वी आर डूइंग अ एन एक्ट ऑफ विवेक, नॉट नेसेसरीली ऑफ कोट एंड कोट प्रैक्टिकल रीजन, एंड देयर फोर दिस डिफरेंस बिटवीन रीजन एज यूज इन एवरी डे लैंग्वेज एंड रीजन एज अंडरस्टूड फिलोसॉफिकली, ये दो चीजों में अंतर पहुंचे। तो डाइग्रेशन नहीं है, कुछ भी डाइग्रेशन नहीं है, जो भी मैं कहता हूं मतलब वो डाइग्रेशन नहीं है, जी सर, वो चीजों को एक होलिस्टिक परस्पेक्टिव में रखने की कोशिश है।
जी सर, सी हमारे एक दोस्त थे और बहुत अच्छे इतिहासकार थे, लाल बहादुर वर्मा। जी अभी साल 1.5 साल पहले उनका निधन हुआ है। जी वो एक बात कहते थे, वो मैं कभी भूलता नहीं हूँ। कहते थे, देखिए पुरुषोत्तम जी, हर इतिहास वर्ल्ड इतिहास का हिस्सा होता है। इवन इफ यू राइट अ हिस्ट्री ऑफ योर मोहल्ला, यू आर एक्चुअली राइटिंग अ चैप्टर ऑफ वर्ल्ड हिस्ट्री। इफ यू वर टू राइट द हिस्ट्री ऑफ योर लोकेलिटी इन नागपुर, यू आर एक्चुअली राइटिंग अ चैप्टर, अ पैराग्राफ इन वर्ल्ड हिस्ट्री। जी क्योंकि आपकी लोकेलिटी और आपका नागपुर शहर वर्ल्ड के बाहर नहीं। बिल्कुल बिल्कुल और जब आप लिखने बैठेंगे तो आपके पेरेंट्स कहाँ से आए, जी उनके जैसे और बहुत सारे लोग कहाँ से आए, जहां से भी आए वहां से नागपुर ही क्यों आए, और जहां से आए वहां से क्यों निकले, नन ऑफ दिस इज अ डाइग्रेशन। दिस इज इंपॉर्टेंट टू अंडरस्टैंड द हिस्ट्री ऑफ नागपुर एज इट इज टूडे। यस सर, सो दिस इज इट। थैंक यू प्रोफेसर। हर बार की तरह आप हमें इतने सारे ख्यालों के साथ छोड़ जाते हैं। अभी मतलब मेरा दिमाग एक एक जगह पर भी है और कई एक ही साथ कई सारी अलग अलग जगहों पर भी। आई डोंट नो हाउ दैट इज हैपनिंग, इट्स अ पैराडॉक्स, बट दैट्स हाउ आई फील राइट नाउ। जस्ट टू समथिंग दैट स्टेड विथ मी, इसकी हमने कहा था कि हमारा इंटेलेक्चुअल ग्रोथ जो है, सर ने कहा था कि कई लोगों के ऐसा हो सकता है और उसमें मैं भी शामिल हो सकता, कोई भी शामिल हो सकता है, हमारी इंटेलेक्चुअल ग्रोथ अरेस्ट हो सकती है, रुक सकती है। और इसी में सर ने उसका एक उपाय भी दिया जो आज मैं अपने लिए करने वाला हूं, कि अपनी मॉरल चॉइस समझू, हर चीज को क्वेश्चन करूं और एक मेथड के साथ क्वेश्चन करूं, मैं अपने कॉन्टेक्स्ट को क्वेश्चन करूं। मैं चाहूंगा कि आप सब भी करें। आपके क्या ख्याल है इन सब चीजों के बारे में, जो भी हमारे दर्शक है, ऑल ऑडियंस, प्लीज शेयर विद अस। तो आज मैं अपना टाइम तो इसी में स्पेंड करने वाला हूं कि कहाँ हूं मैं, कौन हूं। ये बातें इतनी यूनिवर्सल हो एब्सोल्युटली जाती है सर, इतने सालों बाद भी। शायद किसी एक महान व्यक्ति ने कहा था कि आप तब मरते हो जब कोई आपके बारे में आखिरी बार बात करे। इनकी बातें जैसे आपने कहा, कोई अनपढ़ आदमी भी बोल के चला जाएगा, और वो दो लाइन में वो कितना लेवल्स ऑफ विजडम छोड़ के जाते हैं सर, वो ऑन मल्टीपल लेवल्स। सो दैट इज समथिंग दैट विल स्टे विद मी सर। एंड द फियरलेस एंड अमेजिंग प्रोफेसर पुरुषोत्तम अग्रवाल, थैंक यू। थैंक यू, थैंक यू, थैंक यू थैंक यू, सर फॉर बीइंग विद अस, थैंक यू वेरी मच, एंड लेट्स थैंक यू। हैव मेनी मोर सच इनक्रेडिबल डिस्कशन सर। यस वी विल हैव, वी विल सर्टेनली हैव, वी विल कंटिन्यू दिस। ओके प्लीज, ओके मुद्रा, थैंक यस यू, सर, गुड प्लीज नाइट। लाइक शेयर कमेंट एंड सब्सक्राइब एंड लेट अस नो हाउ यू लाइक द एपिसोड। बाय। बाय। दादरी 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 दादर